अगर ऐसे हाथ दिया है किसी ने और आप देख रहे हैं कि इसने मेरा हाथ दिया, आप खुश हो गए और जस्ट ऐसे कि बस ये कर देंगे और फिसल के नीचे आ जाओगे, तो हमारी इंडस्ट्री में एकता नहीं है। चाहे वो कोई भी स्टार हो, बड़ा सा बड़ा हो, छोटा से छोटा हो, मीडियम से मीडियम, चंपू, चमचे, हाँ, जिनकी क्या कहते हैं कि नाम हटा दिया जाए ना तो कीड़ा भी ना पूछे उन लोगों को, ऐसा वाला सिस्टम है। तो वो अरे नहीं करना चाहिए आपको, ऐसी ये आपको वो मतलब मन तो करता है कि मैं क्या कर दूं, लेकिन बहुत शांत, मारब तो मुंह पे और तारीफ करब तो मुंह पे, ये वाला। दारू कौन नहीं पीता है, यही बोला अच्छा कि हमारी लड़कियां ना जाएं, हमारी लड़कियां ये ना करें, तो मैं हम लोग में भी गलतियां हैं। हमें हर किसी के साथ काम करना चाहिए। हम एकदम ऐसे है कि नहीं हम इनके साथ ही है, हमें नहीं जाना है, और उधर तो अरे भाई क्या बात है। हाँ, ये बताइए कि जैसे भोजपुरी इंडस्ट्री में इन दिनों म्यूजिक एल्बम्स खूब आते हैं और चल भी बहुत रही है, मतलब यूट्यूब पे भोजपुरी छाया रहता है हर जगह। हाँ, तो इस जो दौर को आप किस तरह से देखती हैं कि फिल्में शायद उतनी नहीं चल रही हैं जितना म्यूजिक एल्बम चल रहे हैं एज एन आर्टिस्ट? मुझे लगता है ना कि जैसे एल्बम है ना, थोड़ा बहुत कम होना चाहिए। क्यों? क्योंकि जो एक्टर है, जो एक्टिंग क्लास सीख के आए हैं, जो बहुत स्ट्रगल किए हैं, वो जल्दी वो मुकाम नहीं पा रहे हैं। हम लोगों ने भी बहुत जल्दी मुकाम नहीं पाया था, और अब रील, टिकटॉक, इन सब से लोग उठ के आ रहा है और म्यूजिक एल्बम में कर रहा है। हालांकि बहुत अच्छी बात है, हमारी इंडस्ट्री ग्रो कर रही है और नए नए लोग आ रहे हैं, बट म्यूजिक एक अलग दुनिया है और फिल्म एक अलग दुनिया है। तो मैं चाहूंगी कि फिल्म ज्यादातर हमारे इंडस्ट्री में क्या कहते हैं उसको ज्यादा प्रमोट किया इम्पोर्टेंस मिले, हाँ, प्रमोट किया जाए, और म्यूजिक वीडियो को थोड़ा सा। अच्छा, बहुत बड़ा ऑडियंस बेस है भोजपुरी, आखिर यूट्यूब पे चल रहा है तो इसका मतलब ऑडियंस बेस जबरदस्त है। आप डाल दीजिए अपना एक गाना, अभी थोड़ी देर में उसके व्यूज बता देंगे कि ऑडियंस का कितना प्यार मिल रहा है। लेकिन तब भी जो भोजपुरी इंडस्ट्री है उतनी बड़ी नहीं बन पाई जितना बड़ा आपके पास ऑडियंस है। क्यों? आप मानती हैं? हाँ, ये मानती हूँ मैं। अभी मैं सीसीएल मैच में गई थी दुबई, वहां पे तेलुगु से था, भोजपुरी दबंग का तेलुगु से था। उन लोगों में एकता है, इधर एकता नहीं है। इधर ये है कि बढ़ गईलन, कैसे बढ़ गईलन, अच्छा ये कैसे बढ़ गई, उनके बढ़े नहीं के देवे भाई जी, मतलब यहाँ ऐसे है। तो अगर ऐसे हाथ दिया है किसी ने और आप देख रहे हैं कि इसने मेरा हाथ दिया, आप खुश हो गए और जस्ट ऐसे कि बस ये कर देंगे और फिसल के नीचे आ जाओगे, तो हमारी इंडस्ट्री में एकता नहीं है। चाहे वो कोई भी स्टार हो, बड़ा सा बड़ा हो, छोटा से छोटा हो, मीडियम से मीडियम हो, एकता नहीं है। और जब तक एकता नहीं होगा, जिस घर में एकता नहीं होगा ना, उसके बाहर वाले भी मजा लेंगे। राइट। और यही वजह है, तो यही वजह है हमारी इंडस्ट्री का। और हमारी इंडस्ट्री में है पुरुष प्रधान तो है ही। जब तक कहते हैं ना कि अगर पुरुष अगर चाहे कि होई और हालांकि लड़कियों में बहुत गलतियां हैं कि वो लड़कों का बात मानती है और अपने में भेदभाव करती है, तो ये चीजें हैं। मुझे एक चीज ये भी पता चली कि मेल एक्टर को जितना पे किया जाता है, फीमेल एक्टर को उसका 10% भी नहीं मिलता। 5%, मतलब आपने वो परसेंटेज और कम कर दिया। हाँ। तो इस पे कभी, अब आप तो आज की डेट में आप एस्टैब्लिश सिंगर हैं, आप किसी के साथ आप अपना सिंगल गाना भी लाएंगे वो भी चल जाएगा, बड़ी कंपनीज को भी फायदा होगा, तो अभी भी आपको ये चीज फेस करनी पड़ती है? मेरे से बहुत बड़ी बड़ी हीरोइन है ना, उनको भी फेस करना होता है। आप पूछ सकते किसी से भी ऑन कैमरा। हालांकि मैं तो, मेरा हिम्मत है तो मैं किसी को भी मुंह पे ऑन कैमरा बोल दूं। बहुत लोग होते हैं कि नहीं बोलते, बट ये चीजें हैं। आप किसी से भी पूछिए, अगर मेल को 100 रुपए मिल रहा है ना, मैं बहुत छोटा अमाउंट से बता रही हूँ, 100 रुपए मिल रहा है ना, तो वहीं फीमेल आर्टिस्ट को 1 रुपए मिलेंगे। इतना फर्क है? बहुत फर्क है, बहुत ज्यादा फर्क है। कामयाब होने के बावजूद? हाँ, बहुत फर्क। जो कामयाब नहीं है उसका तो प्रतिशत आप मतलब बता ही नहीं सकते। जो कामयाब है उसका भी ये हाल है। तो ये हमारी भोजपुरी इंडस्ट्री का क्या कहते हैं, तुच्छपन एक होता है ना, वो है जो कि महिलाओं का ऐसे होता है, और कुछ महिलाओं की वजह से ही हो रहा है ऐसा। उन्होंने कर दिया है ना कि अच्छे लोगों को भी फेस करना पड़ रहा है। कहते हैं कि एक तालाब में गंदी मछली हो जाती है तो पूरी मछलियों को खराब कर देती है, वही वाला सिस्टम है। तो अभी क्या रूटीन रहता है, मतलब बॉम्बे में ज्यादा रहती हैं, बाहर ज्यादा रहती हैं? मैंने सुना कि बाहर ज्यादा शूटिंग हो रही है आजकल। आजकल ज्यादा ही हो रहा है, लेकिन मुझे बॉम्बे बहुत पसंद है।
अगर मुझे कोई कहेगा कि मरना कहाँ पसंद करोगी, तो मैं बोलूंगी बॉम्बे, क्योंकि यहाँ पे इतना पीसफुल है और यहाँ पे बहुत इधर उधर की बातें नहीं है, जहाँ यूपी बिहार में होता है, लोग करते हैं। तो बॉम्बे ही बेस्ट है, और शूटिंग तो आउट ऑफ कितना बॉम्बे वक्त होता हो है। गया आपको बॉम्बे में? मुझे 8 साल हो गए। अच्छा, 8 साल हो गए। 8 साल हो गए बॉम्बे। बॉम्बे का बेस्ट खाना क्या लगता है? बॉम्बे का बेस्ट खाना, मैं क्योंकि आता हूँ दिल्ली से, तो खाने के लिए मुझे बड़ी स्ट्रगल करनी पड़ती है। मेरे को दिल्ली जैसा टेस्ट जो है नहीं मुझे नहीं मिलता। मिलता। मैं दिल्ली में रही हूँ, मैं लक्ष्मी वो नहीं नगर, मिलता। वो अच्छा, नहीं मिलता। लक्ष्मी नगर तो हाँ दालें हाँ खूब मिलती हैं आपको। तो हाँ। यहाँ आपको खाने में क्या पसंद है, क्या अच्छा लगता है खाने में? मुझे यहाँ खाने में कुछ नहीं पसंद है। खुद बनाती हैं घर हाँ, पे? मैं खुद बना लेती हूँ, मेरी कुक भी आती है, लेकिन मुझे खुद के हाथ से बना के खाना बहुत अच्छा लगता है। मैं बहुत टेस्टी खाना भी बनाती हूँ। ओह, क्या बात है। कभी मौका मिलेगा तो खिलाऊंगी। अरे बिल्कुल, आप जब बुलाइएगा हम खाना खाने तो कहीं भी पहुंच जाते हैं। जैसे वो ना दिल चाहता का डायलॉग है, फ्री का केक खाने हम कहीं भी जा सकते हैं। तो लजीज खाना खाने मुंबई में हम कहीं भी जा सकते हैं। मस्त। हाँ। यहाँ पे हालांकि बड़ा पाव ज्यादा ही फेमस है, बट मुझे नहीं पसंद है। यहाँ पे बहुत तकलीफ होता है कि अगर क्या खाएं क्या पिए। ये मुझे भी होता है। बहुत मैं इसीलिए होता है पूछा, मैंने कहा क्योंकि आप भी मुंबई से नहीं है, नहीं, तो मैंने कहा मुंबई मैं से भी नहीं। आपसे पूछूं कि क्या ये खाने के तकलीफ होता है, होता है और वाकई होता है। दिल्ली दिल्ली नहीं होता है। दिल्ली में तो क्या पसंद क्या है दिल्ली में खाने में, ये बताइए। दिल्ली में मुझे क्या बोलते हैं उसको, अपना छोले कुलचे मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। हालांकि मैं खाती नहीं हूँ, बट कभी कभी हो ही जाता है चीज। फिटनेस, हाँ, उसका ख्याल थोड़ा रखना पड़ता है नहीं, मुझे। बिल्कुल। क्योंकि मुझे और भी थोड़े ऊंचाइयों पे जाना। 1% काम की हूँ, बिल्कुल, 99 बाकी है। बिल्कुल। और वहाँ के मोमोज भी अच्छे लगते हैं मुझे। आजकल दिल्ली के मोमोज बड़े चर्चा। दिल्ली का हर एक चीज अच्छा लगता है, मत पूछिए एक क्या है। अब आगे की क्या प्लान्स, क्या कुछ आने वाला है, क्या प्रोजेक्ट्स हैं? पवन जी के साथ कोई नया गाना पवन जी के साथ नया पाइपलाइन में? नहीं, गाना तो अभी नहीं है। फिल्म जो हम लोगों ने किया था पावर स्टार, वही आने वाला है। और एक यश मिश्रा जी, उनके साथ हमारी मूवी आने वाली है, कभी अलविदा ना कहना। कल्लू जी के साथ एक रिलीज हुई है, कस्मे वादे। मतलब बैक टू बैक चीजें हैं। खेसारी जी के साथ कुछ है अभी? खेसारी जी के साथ नहीं, अभी फिलहाल नहीं, अभी फिलहाल नहीं। कहीं ना कहीं आगे हाँ, कहीं ना कहीं आगे कुछ ना कुछ तो हो ही जाएगा। होता लेकिन यहाँ पे ये है ना कि अगर हमारा में काम करो तो रुंगरा में ना, अच्छा, अपने भाईचारा लोग बरकरार रखता है। अपने मिले तो सही, आप करे तो सही, हम करे तो गलत। मतलब आप मत जाओ, आप मत करो। आप क्यों गए, उसका नुकसान किस लिए गए आप? आपको खुद भी नहीं करना है, आपको जाने भी नहीं देना है। मैं समझ गया। और ऐसा नहीं कि एक ही तरफ है, ये हर जगह है कि हमारी लड़कियां ना जाएं, हमारी लड़कियां ये ना करें। तो मैं हम लोग में भी गलतियां हैं। हमें हर किसी के साथ काम करना चाहिए। हम एकदम ऐसे है कि नहीं हम इनके साथ ही है, हमें नहीं जाना है। और उधर तो अरे भाई दादा क्या बात है, ये वाला सिस्टम है। लेकिन नुकसान तो होता है ना फिर। अगर मान लीजिए आपने एक कैंप छोड़ा और दूसरे कैंप में आप गए, तो कहीं ना कहीं वहां वापसी मुश्किल है। मुश्किल है, बहुत बहुत है। और मैं खुद जो मेरा एक्सपीरियंस है, मैं चाहती हूँ कि जिसके साथ काम करूँ उसके साथ मिलके करूँ। और वो सामने वाला ही ना करना चाहे, सामने वाला में ही 3-5 होने लगे, तो आदमी जाए कहाँ? इधर भी रास्ता बंद, इधर भी रास्ता बंद, बीच में छोड़ दो। तो इससे अच्छा है कि न्यूट्रल रहो, हर तरफ काम करो। जो आपके इतने गाने आए पवन जी के साथ, हिट हुए, उसके बाद कहीं ना कहीं इंडस्ट्री में दुश्मन और नापसंद करने वाले लोगों का भी इजाफा हुआ। बहुत ज्यादा। किसी ने मुंह पे बोल दिया? बहुत इतनी हिम्मत नहीं है किसी की। किसी की नहीं हिम्मत की मुंह पे आके बोल दे। और बट हुआ, नुकसान हुआ है बहुत। मतलब काम काट देना, फिल्मों से हटा देना ना फिल्म नहीं खिले हुए, अच्छा इनका से दिखाई दी दिल बड़ी फिल्म एकदम नहीं कर गया, इवेंट से कटवा देना, बहुत हुआ है। फिर भी मस्त हुआ है। तो आपको नहीं लगता कि मतलब बड़ी सैड सिचुएशन हो जाती है कि भाई आप तो काम ही कर रहे हैं, वो काम आपको सक्सेस दे रहा है, सक्सेस मिल रही है तो भी काम हाथ से जा रहा है, और काम नहीं करेंगे तो भी नहीं मिलेगी सक्सेस। क्योंकि स्टारों में गलती नहीं है, स्टार गलत नहीं है। जो आजू बाजू के लोग हैं ना, चमचे, हाँ, जिनकी क्या कहते हैं कि नाम हटा दिया जाए ना तो कीड़ा भी ना पूछे उन लोगों को, ऐसा वाला सिस्टम है। तो वो अरे नहीं करना चाहिए आपको, ऐसी आपको वो मतलब मन तो करता कि मैं क्या कर दूं, लेकिन बहुत शांत, मतलब चाय से गर्म केतली वाली बात। हाँ, वही मैनेजर्स जो हैं वो, या मैनेजर वर्ड तो उनके लिए खैर मैं नहीं समझता, कि वो कई बार उनके नखरे जो हैं वो स्टार के नखरे से ज्यादा होते हैं। हाँ। तो वो खुद में एक स्टार है,
शायद स्टार से बड़े स्टार, बहुत बड़े, उनमें भी उतना घमंड और उतना एटीट्यूड नहीं होगा। हाँ, वो आपको जवाब दे देंगे फिर भी। हाँ, तो शायद लेकिन वो नहीं, तो वही जो बोले ना आपने, चाय से ज्यादा केतली गरम, वही सिस्टम है। हाँ, तो जब ये सिचुएशंस आप फेस करती हैं, अब भी फेस करती हैं, जबकि आपके गाने जो हैं वो यूट्यूब पे अगर हम डालते हैं तो वो नंबर दिखाता है कि इतने मिलियन, इतना, मतलब इतनी सक्सेस कम सिंगर्स को मिलती है। हाँ, कम मिलता है, कम, बहुत कम लोग हैं जिनके गाने हिट होते हैं। और मैंने पवन जी के साथ बोला तो बहुत, जितने भी गाने किया है वो 300-400, अभी हम लोग 2023 में गाना किए थे हरी हरी ओढ़नी, जो मैंने सुनाया वो 700 मिलियन गाना गया है। 700, मतलब वो मेरे को लगता है सपना होगा। कई तो चैनल्स का जो है लाइफ टाइम व्यूज जो है वो 700 मिलियन नहीं पहुंचा। वही तो और फिर भी ये सिचुएशन है। उसके बावजूद भी ये सब फेस करना पड़ता है, और उसको फेस करते हुए ही आप जो है आगे बढ़ रहे हैं। अच्छा, ये बताइए, अब थोड़ा सा काम से हटके बातचीत करते हैं। जीवन में पहली बार प्यार मोहब्बत कब हुई थी? हुआ था मुझे प्यार, और इंडस्ट्री में ही आई तभी हुआ था मुझे। उससे पहले नहीं? स्कूल कॉलेज में कभी? नहीं, उस टाइम नहीं। मेरे घर वाले बहुत स्ट्रिक्ट है, मतलब मेरा भाई मेरे स्कूल में ही पढ़ता था। ये तो और मैं बस में भी जाती थी ना, तो अगर थोड़ा सा बाल भी ऐसे कर दे, ऐसे आके कर देता था कि नहीं करना है, तो वैसा नहीं रहा। इंडस्ट्री में पहली बार हुआ? इंडस्ट्री में हुआ था। कब हुआ था? तभी मुकम्मल हुआ या नहीं? टूट गया। दिल टूटने के बाद गायकी में जो रवानियत है वो नहीं, काम में बहुत बहुत बरकत हुआ मुझे। हालांकि हट गए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और अब प्यार तो ना ही हो तो बेहतर है, क्योंकि प्यार के नाम पे धोखा है बाबू। बहुत प्यार करता हूँ बट कुछ नहीं है। तो अभी सिंगल है? हाँ, अभी सिंगल हूँ, और सिंगल ही रहूंगी। सिंगल ही रहेंगी अभी? कोई इरादा नहीं? कोई इरादा नहीं, दूर दूर तक इरादा नहीं है, बस वही प्यार, वही मोहब्बत। प्यार भी नहीं बोलेंगे, चाहत है हर चीज। ये तो प्यार मोहब्बत और इश्क सब अधूरा है, चाहत। चलिए, आपकी चाहत जो है वो इसी तरह से बरकरार रहे और खूब आपको तरक्की मिले। आप बहुत बिंदास बोलती हैं और बहुत सच्चा बोलती हैं, बहुत ऑनेस्टी से बोलती हैं। इसीलिए ऐसे लोग बहुत कम होते हैं। नहीं, ऐसे लोगों के दुश्मन हमेशा होंगे, लेकिन फिर कामयाबी भी मिलती है। हाँ, मिलता है। मैंने देखा जब मुझे किसी चीज से हटाया जाता है ना, अगर फिल्म हटाया, मुझे बहुत तकलीफ होता है। मैं अपनी फैमिली से शेयर नहीं करती हूँ। क्यों? क्योंकि मेरी मम्मी बोलती है कि तुम आ जाओ। मेरी मम्मी मेरा रोना नहीं बर्दाश्त करती है, और मम्मी बोलती किस लिए काम करती हो, तुम अपने लिए करती हो, हम लोग को तो जरूरत भी नहीं है कि तुम काम करो। तो जब हम कनेक्ट होते किसी से ना, और वो जब काम रोकता है और पता चलता है, जबकि हम सुन रहे हैं, उसकी हकीकत पता है कि ये मना कर रहा है दूसरे कॉल पे, फिर नहीं बाबू हमने तो ऐसा नहीं किया। अरे महाराज, मैंने ऐसा किया ही नहीं, ऐसा कैसे बोल सकती है? मन करता ना कि मतलब कुछ मिले हमारी, बहुत मतलब गुस्सा आता है अंदर से कि इतने दोगला कैसे हो सकते हैं लोग। मतलब बोलते कुछ और है, करते कुछ और है, दिखाते कुछ और है। अब पीठ पीछे वाला सिस्टम भी बहुत ज्यादा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि उनकी परवरिश में ही ऐसा है, और जिसकी परवरिश अच्छी होगी ना, वो ऐसा नहीं करेगा, किसी का काम नहीं छीनेगा। ऊपर वाला है, सब देख रहा है, और बिल्कुल ऐसे ही आप कामयाब होते जाइए, जो है वो चढ़ते जाइए, और जलने वाले जलते रहे। थैंक यू सो मच, बहुत मजा आया आपसे बातचीत करके। बहुत कम इंटरव्यूज होते हैं जो इतने ऑनेस्ट होते हैं। हाँ, बहुत फेक होता है, बहुत फेक, बिल्कुल, बहुत मिला जुला के लोग बोलते हैं, बहुत कैलकुलेटिव। ऐसे नहीं, ये नहीं, मैं ये नहीं करती, वो नहीं है मेरे अंदर। आपने ऐसा बिल्कुल नहीं किया। थैंक यू सो मच। थैंक यू।